हेलो दोस्तों। हाय फ्रेंड्स। दोस्तों थंबनेल और टाइटल देखा ही होगा। दोस्तों मेरी वीडियो पर बहुत सारे ऐसे कमेंट आ रहे थे कि साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करें। जैसे आप कई सारी वीडियो पर देखे होगा, कॉमेडी फनी ऐसे कई सारी वीडियो पे आप देखे ही होंगे कि हंसने वाला रिएक्शन, थप्पड़ मारने वाला रिएक्शन और साथ साथ ऐसे बहुत सारे ऐसे रिएक्शन वाले साउंड वाले इफेक्ट आप देखा ही होगा। दोस्तों अगर आप भी इस तरीके से इफेक्ट साउंड वाला आप डाउनलोड करना चाहते हैं बट आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो आपको किस तरीके से आप डाउनलोड करना है आज आपको इस वीडियो पर बताने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो पर बने रहिए कंटिन्यू, जब तक आप वीडियो फुल वॉच करोगे नहीं दोस्तों आपको समझ नहीं आएगा कहाँ से डाउनलोड किया जाता है। दोस्तों इस वीडियो को आगे देख सकते, वीडियो को लाइक करना, चैनल पर अगर आपने चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि ऐसे न्यू अपडेट न्यू टॉपिक आपकी मोबाइल के नोटिफिकेशन पर मिलता रहेगा। दोस्तों बिना देर के बिना बकवास के हम सीधे आते हैं फोन की स्क्रीन पर और आपको सारा डिटेल से बताने वाला हूँ कहाँ से साउंड इफेक्ट डाउनलोड किया जाता है। तो दोस्तों हम आते हैं सीधे फोन की स्क्रीन पर। तो ओपन कर लेना है। जैसे आप प्ले स्टोर ओपन करोगे तो दोस्तों आपको साइट पर देखने के लिए मिलेगा सर्च वाला ऑप्शन। दोस्तों आपको क्या करना होगा, सर्च वाले ऑप्शन पर आपको सिंपली टैप करना है, क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको सर्च वाले ऑप्शन पर आखिर क्या लिखना है, दोस्तों आखिर आपको नीरजा कॉमेडी साउंड इफेक्ट, दोस्तों स्क्रीनशॉट स्क्रीन में दे दूंगा। दोस्तों इधर से आप लिख करके और आप डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों आपको नीरजा कॉमेडी साउंड इफेक्ट आपको सर्च कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको फर्स्ट पर देखने के लिए मिलेगा, उसमें आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली क्या करना होगा, ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करोगे एक एप्लीकेशन, जैसे आप ओपन करोगे दोस्तों आपको बहुत सारे इधर साउंड इफेक्ट देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों आपको सिंपली इसमें क्लिक करके और आप इधर से डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों इससे पहले आपको क्या करना होगा, दोस्तों आपको थोड़ा सा इस इधर से कोई भी हम साउंड इफेक्ट आपको थोड़ा सा हम सुना देते हैं, आपको दिखा देते हैं। देख सकते हो आखिर इस वाला साउंड इफेक्ट है। दोस्तों अगर आप भी इस तरह के साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हो तो दोस्तों आखिर कहाँ से, दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा प्ले के साइट पर देखने मिलेगा डाउनलोड वाला ऑप्शन। दोस्तों आपको सिंपली क्या करना होगा, डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली क्या करना होगा, आपको आना है फुल बैक आने के बाद दोस्तों आपको देखने को मिलेगा, आपके फ़ोन पर भी होगा फाइल मैनेजर। दोस्तों हर किसी के फ़ोन पर रहता है फाइल मैनेजर, तो आपको सिंपली क्या करना होगा, फाइल मैनेजर ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करोगे दोस्तों आपको देखने के लिए मिल जाएगा डाउनलोड, जो आप साउंड इफेक्ट डाउनलोड किए वो वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डाउनलोड वाला, उसमें आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करोगे दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा ऑल फनी इफेक्ट साउंड। दोस्तों आपको ऑल इफेक्ट फनी साउंड देखने को मिलेगा, उसमें आपको सिंपली क्या करना, क्लिक करना है। दोस्तों इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके जो डाउनलोड किए थे वो वाला बहुत सारे इधर इफेक्ट साउंड देखने को मिल जाएगा। इधर से आप अपने काइन मास्टर एप्लीकेशन को ओपन करके और जो आप कॉमेडी या टिकटॉक या फनी वीडियो कोई भी वीडियो आप जोड़ना चाहते हैं, लगाना चाहते हैं, उसमें आप सेलेक्ट करके और अपने साउंड इफेक्ट आप जोड़ सकते हो, लगा सकते हो। दोस्तों नो कॉपीराइट क्लेम आप 100% अपने वीडियो पर लगा सकते हो, आप ज्वाइन कर सकते हो। दोस्तों आपको कभी भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा।